तो फ्रेंड गाड़ी है मारुति वैगनार के सीरीज 2014 मॉडल। गाड़ी आई है हमारे पास गाजियाबाद से, पुराने बस अड्डे की साइड से। और गाड़ी में है पूरी वाइब्रेट, अंदर बैठा नहीं जा रहा गाड़ी के अंदर, और पैरों में आवाज़ आ रही है इसकी गड़ल गड़ल की। तो इसकी उतार ली हमने चीचिस, और तीनों हाइड्रोलिक माउंटिंग, नॉर्मल वाली माउंटिंग है इसकी। तो तीनों माउंटिंग हम इसमें MGP की लगाएंगे, स्टीयरिंग राना का लगाएंगे, और पिछले ब्रेक शू चेंज करेंगे KVS के। इसके न्यू ब्रेक शू लगाएंगे। तो इसकी सफाई कर लेंगे D40 से हम। इसमें अच्छा खासा डस्ट लग रहा है, तो क्लीनिंग कर लेंगे बहुत अच्छी तरीके से। लाइफ इसकी थोड़ी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। कपड़ा दिया एक गाड़ी में। और ये हमने न्यू फिटिंग करेंगे इसके अंदर। तो देख सकते हो फ्रेंड, हमारे न्यू फिटिंग हो चुके हैं। तो ड्रम हमने लेस पे कटर लगवा लिया है इन्होंने। तो इसे करते हैं फिटिंग।